आप अगर देखो विश्व भर में रोज 50 हवाई जहाज में आके चिड़िया लड़ती है, इसको बोलते हैं बर्ड स्ट्राइक, चिड़िया के लड़ने को। अगर आप भारत की बात करो तो हर महीने 150 हवाई जहाज पे बर्ड स्ट्राइक होती है। क्या इसमें कोई घटनाएं भी हुई हैं? हाँ देखो, घटना हो सकती है अगर एक साथ दोनों इंजनों में आके चिड़ियाएं फंस जाएं, जिसके चांसेस कम है। पर चिड़िया का अगर झुंड हुआ दोनों तरफ आके फंस गया तो ऐसा हुआ है। 1995 में ऐसा हुआ था, अलास्का में ऐसा हुआ था। एक प्लेन के दोनों इंजन में चिड़िया फंस गई, क्रैश कर गया, 24 लोग मर गए। 1960 में बॉस्टन में एक प्लेन में ऐसा ही हुआ, उसमें 74 लोग करीब मर गए थे।